કેમ છો વાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે ધોરણ છ વિશ્વ હિન્દી સેમેસ્ટર વનનું જે છઠ્ઠું એકમ છે સુબહ એ સુબહના અભ્યાસ અને સજ્જાઈના સોલ્યુશન છે કરવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો એક કલર ફોન સાથે ખૂબ સરસ રીતે તમને સમજાઈ જાય અને લખવામાં ખૂબ અનુકૂળતા આવે વાંચવામાં અનુકૂળતા આવે એવા સરસ રીતે આખું આયોજન છે કરેલું છે તો સૌથી પહેલાં તમે જો ચેનલમાં નવા છો તો ચેનલને લાઇક શેર અને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને આવા જ વિડીયો જોવા માટે મારી સાથે જોડાયેલા રહો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો વધારે સમય નહીં લેતા આપણે જોઈએ શુભ કાવ્ય જે અથવા જે એકમ જે છે એના અભ્યાસ અને સાચાઈનું સોલ્યુશન મિત્રો પ્રથમ અભ્યાસનો પ્રશ્ન એવો છે કે ઉદાહરણ કે અનુસાર નિમ્નલિખિત શબ્દો વાક્ય વાક્યમાં પ્રયોગ ઈજીએ ઉદાહરણ છે દાખલા તરીકે આપણે ડાયરેક્ટ જોબ જોઈએ बाधा तो हमारे रास्ते में कई बाधाएं आई बीजू से उत्सुकता एटले कि मुझे मेला देखने की बड़ी उत्सुकता थी दृढ़ता व्यायाम से शरीर में दृढ़ता आती है चौथा है हमें बुजुर्ग हमें बुजुर्गों का आदर करना चाहिए और पाँचवा शब्द है व्यस्त लेकिन सुबह होते ही सब अपने आप अप काम में व्यस्त हो जाते हैं तो विद्यार्थी मित्रों तभी जी सको खरेखर सरस रीते कलर फॉन्टर से आपलूँ है तमने लख मजा आ बीजो प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर दीजिए इमें पहला प्रश्न के दीदी आपका यह धमाकेदार धक्का मुझे हमेशा याद रहेगा गोलू ने रेशमा से ऐसा क्यों कहा तो जवाब है कि दीदी आपका यह धमाकेदार धक्का मुझे हमेशा याद रहेगा गोलू ने रेशमा से ऐसा कहा क्योंकि उस धक्के के कारण वह पटाखे से जलने से बच गया था बीजो प्रश्न है रेशमा की शारीरिक कमी उसके इरादों में कभी बाधा नहीं बन बनी भाव समझाइए तो उत्तर है पोलियो के कारण रेशमा के दोनों पाव बेजान हो गए थे लेकिन इस शारीरिक कमी से उसकी हिम्मत में कभी कमी नहीं आई थी वह हर काम पूरे आत्मविश्वास और लगन से करती थी पोलियो से उसके पैर निकम में हो गए थे पर उसका मन कमजोर नहीं हुआ था बीजो प्रश्न है कि यदि आपकी कक्षा में रेशमा की तरह कोई बच्चा दाखिला लिए तो आप क्या करेंगे तो एवं पहला प्रश्न है कि किन किन बातों का ध्यान रखेंगे उदाहरण यदि हमारी कक्षा में रेशमे की तरह कोई विकलांग बच्चा दाखिला ले तो मैं इसकी हंसी नहीं उड़ाऊंगा मैं इसके प्रति पूरी हमदर्दी रखूंगा और इस बात का ख्याल रखूंगा कि मेरे किसी व्यवहार से उसके दिल को चोट न पहुंचे बीजो प्रश्न से किस तरह उनकी सहायता करेंगे मैं खेलकूद तथा अन्य प्रवृत्तियों में अपने विकलांग सहपाठी को अवश्य शामिल करूंगा। मैं किसी भी तरह उनकी उपेक्षा नहीं होने दूंगा। तीजो प्रश्न है, विद्यालय में क्या परिवर्तन करना चाहेंगे तो उत्तर है, मैं आचार्य जी से निवेदन करूंगा कि वे शाला में ऐसे कार्यक्रमों का आयोजन करें जिनमें विकलांग विद्यार्थी भी भाग ले सके चौथा प्रश्न है कि बाकी बाकी बच्चों को क्या सलाह देंगे मैं बाकी बच्चों को यह सलाह दूंगा कि वे उस विकलांग साथी को पूरा सहयोग दें और उसके साथ प्रेम पूर्ण व्यवहार करें। तीजों से सोच कर बताइए यहाँ पहलू है दीपावली पर आपके परिवार में क्या क्या विशेष तैयारी की जाती है तो तेना जवाब है कि दीपावली पर हमारे परिवार में सर्वप्रथम पूरे घर की सफाई की जाती है सभी चीज़ों को झाड़ पहुँच उन्हें फिर से व्यसित ढंग से रखा जाता है इसके बाद कुछ मीठे और कुछ नमकीन पकवान बनाए जाते हैं परिवार के सदस्यों के लिए नए कपड़े सिलाई या खरीदे जाते हैं बीजो प्रश्न जो क्या दीपावली पर पटाखे छोड़ने चाहिए क्यों तो दीपावली पर पटाखे नहीं छोड़ने चाहिए क्योंकि उससे थोड़ी सी खुशी मिलती है परंतु भारी खतरा रहता है पटाखों के कारण पैसों की बर्बादी होती है और वायु प्रदूषण बढ़ता है तीजो पृष्ट किसी ऐसी घटना का वर्णन कीजिए जब आपको किसी ने बचाया हो या आपने किसी की सहायता की हो तो ये उत्तर है कि मैं पिछले वर्ष में अपने मामा जी के गांव गया था वहाँ नदी नदी में नहाते नहाते में गहरे पानी में चला गया और डूबने लगा तैरना न आने से मेरे प्राण संकट में थे मेरे साथ नहाने के लिए आए लड़के ने यह देखा वह तुरंत तैरकर मेरे पास आया और मुझे किनारे तक खींच कर ले गया उसकी सूझबूझ और प्रयत्न से उस दिन में डूबने से बच गया उस घटना को मैं कभी नहीं भूल सकता हूँ अभ्यास बाद हम अपने साझ्य प्रश्नों जुए कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहला प्रश्न सुबह के घर से सभी लोग सफाई क्यों कर रहे थे तो, तो जवाब है दीपावली का त्यौहार तो तो निकट था त्यौहार तो से पहले ही सब घरों में साफ सफाई होने लगती है इसलिए सुबह से घर के सभी लोग साफ सफाई कर रहे थे बीजो प्रश्न रेशमा को घर की सफाई में क्यों नहीं लगाया गया रेशमा जब पाँच वर्ष की थी तब उसके पोलियो हो गया था उसके दोनों पैर निकम में हो गए थे इसी शारीरिक कमी के कारण उसे घर की सफाई में नहीं लगाया होगा तीजो प्रश्न रेशमा ने अपनी माँ के काम में किस तरह मदद की तो तेना जवाब अलमारी से बर्तन और डिब्बे उतार कर साफ किए गए थे रेशमा ने डिब्बों पर लेबल लगाए फिर वह एक एक बर्तन और डिब्बा माँ को देती गई और माँ उन्हें वैसे ढंग से रखती गई इस प्रकार पहिएदार कुर्सी पर बैठे बैठे रेशमा ने माँ की मदद की तो प्रश्न माँ ने रेशमा को बाजार क्यों भेजा माँ को लड्डू बनाने के लिए कुछ सामान की ज़रूरत थी पति दफ्तर चले गए थे बेटा गोलू अभी बहुत छोटा था दादा और दादी बहुत बुजुर्ग थे माँ को परेशान देखकर रेशमा ने माँ से कहा कि आप मुझे सामान की सूची और एक थैली दे दीजिए सामान मैं ले आऊँगी रेशमा की आवाज़ में दृढ़ता थी वह पहले भी एक बार सामान ला चुकी थी इसलिए माँ ने रेशमा को बाजार भेज दिया पांचवा प्रश्न रेशमा ने गोलू को धक्का क्यों मारा तो गोलू एक पटाखे को बुझा हुआ समझकर छोड़ दिया था कुछ देर बाद उससे चिंगारियां निकलने लगी गोलू की पीठ पटाखे की तरफ थी रेशमा ने यह देखा और चिल्लाकर गोलू को हट जाने के लिए कहा पर शोरगुल के कारण उसे सुनाई नहीं दिया रेशमा जल्दी जल्दी अपनी कुर्सी को ढकेलती हुई गोलू के पास पहुंची और उसे जोर से धक्का मारकर खुद आगे निकल गई उसी समय पटाखा जोर से फूटा इस प्रकार गोलू को पटाखे से बचाने के लिए रेशमा ने उसे धक्का मारा मेरे साथ नहाने के लिए आए लड़कों ने यह देखा वह तुरंत तैर कर मेरे पास आया और मुझे किनारे तक खींच कर ले गया उसकी सूझबूझ और प्रयत्न से उस दिन में डूबने से बच गया उसके बाद है रेशमा की जिंदा दिली विषय पर संक्षिप्त में लिखिए अब पोलियो के कारण रेशमा के पैर निकम्मे हो गए थे लेकिन इस शारीरिक कमी का उसने मन पर कोई असर नहीं हुआ वह अपने सारे काम स्वयं करती है वह अपने काम के लिए किसी पर निर्भर नहीं रहती घर के कामों में भी वह पूरी लगन से माँ का हाथ बटाती है अपनी पहरेदार कुर्सी पर बैठकर वह बाजार से सामान भी ले आती है सचमुच रेशमा एक जिंदा दिल लड़की है उसके बाद है नीचे दी गई घटनाओं को कहानी के क्रम में लिखिए छात्रों अपने चारिका जवाब से जो सब ने रेशमा की पीट थपती है तो आ डायरेक्ट जवाब जो आप रेशमा बाजार से सामान लाई बीजू से रेशमा का घर दीओ की झीलमिल प्रकार से जगमगाने लगा तीजो तीजों जवाब जो गोलू अपने दोस्तों के साथ पटाखे छूाने में मस्त था चौथों से रेशमा ने गोलू को जोर से धक्का मारा पांचमा में आ ने रेशमा से कहा કહી ચોટ તો નહીં લગી અને છઠ્ઠાનો જવાબ છે શબની રેશમાં કીપીટ થપથપાઈ ત્યારબાદ છે ચોથો પ્રશ્ન કે નિમ્લિખિત મુહાવ્ર દર વાક્યમાં પ્રયોગ કીજે એ આપણા સ્વાધ્યાયની અંદર મિત્રોના જવાબ સાથેની આખી માહિતી છે ઉદાહરણ અનુસાર શબ્દ કા ઉપયોગ કર કે વાક્ય લીખીએ કેટલાક ઉદા શબ્દો છે એનો આપણે ઉદાહરણ આપીને વાક્યમાં પ્રયોગ કરવાનો છે आप डायरेक्ट जवाब जो है इसलिए जो पहला प्रश्न है एन जवाब है कि मदारी तमाशा दिखा रहा है इसलिए लोग जमा हो गए बी एनी जवाब है ताकि तो मैदान में पुलिस का बंदोबस्त किया गया था ताकि सभा में कोई गड़बड़ न हो बीजू से क्योंकि मैंने छाता खरीदा क्योंकि वर्षा ऋतु आ गई थी जबकि बेटी सांवली है जबकि माँ बाप दोनों गोरे हैं तेज शब्द से और मैं आपकी ओर ही आ रहा था और नहीं बात करी तो भाई और बहन दोनों बहुत अच्छे थे मैं पढ़ता हूँ मैं बच्चे घर में शोर मचा रहे हैं। चार बच्चे नीचे दिए गए वाक्यों का वचन परिवर्तन कीजिए वाक्य वाक्यों वचन परिवर्तन करवा नीचे लिट्टी दौरेली से तो आप डायरेक्ट जवाब से जो है तो ऐसी एक घटना मेरे साथ घटी है परिचारिका ने मरीजों की अच्छी तरह से देखभाल की तीजू से रात को हमने सुंदर सपना देखा और चौथों से भूकंप के झटके आए फिर भी मैं नहीं गभराया तो आ रीते वचन परिवर्तन किया एज बात से नीचे दिए गए शब्दों को चित्रों में शब्दकोश के अनुसार लिखिए अँ के चित्रों से शब्दों ने अपने योग्य क्रम में से गोटवाना है त्याराद से निम्नलिखित वाक्य में से विशेषण छाँटकर लिखी है જવાબ જોઈએ તો આ પહેલાં રેશમા હિંમતી લડકી તો એમાં હિંમતી બીજાની અંદર આવશે છોટા ત્રીજાની અંદર આવશે દસ અને ચોથાની અંદર આવશે હર અથવા નહીં અને પાંચમાની અંદર આવશે વફાદાર તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ છ વિષય હિન્દી છઠ્ઠું ચેપ્ટર સુબ એના અભ્યાસ અને સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નોની ચર્ચા આપણે કરી હવે વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે મળીએ નવા જ વિડીયોમાં જ્યાં સુધી બધા તંદુરસ્ત રહો મસ્ત રહો અને આનંદમાં રહો